YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और खबरें अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ। धर्मशाला में भारी बारिश के बाद लैंडस्लाइड हुआ, जिससे मैक्लोडगंज में देर रात से मार्ग बंद पड़ा है। वहीं इस भूस्खलन से आसपास के घर बाल बाल बच गए। फिलहाल जेसीबी की मदद से मलबे को हटाया जा रहा है। तो आपको बता दें, बारिश कहर बनकर बरप रही है और यहां पर लैंडस्लाइड हुआ है, जिस कारण मैक्लोडगंज का रास्ता बंद हो चुका है। आसपास के जो परिवार थे, जो घर थे, वो इस लैंडस्लाइड से बाल बाल बचे हैं। तस्वीरें भी आप देख सकते हैं। कल रात से यहां पर मार्ग बंद पड़ा है और उसी के साथ प्रशासन के द्वारा लगातार मार्ग खोलने का प्रयास भी किया जा रहा है।